हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज मैंने बनाया है अपने बाहर वाले थर्माकोल फोम के लिए एक बढ़िया सा DIY फिल्टर। देखो ये 4 लेयर की फिल्टरिंग है और देखो इसकी वजह कितनी बढ़िया मैंने डिज़ाइनिंग की है। आज बहुत टाइम लगा इसको सेट करने में। और ये एक्सटेंशन कॉर्ड फिर वहाँ से लाया हूँ मैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये गुप्पी पीछे। आप भी बना सकते हैं DIY कैनिस्टर पंप, कैनिस्टर फिल्टर यूजिंग जस्ट स्मॉल कूलर पंप। थैंक यू।